अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आज हम आपके साथ शेयर करेंगे करल A12 तुर्किश शॉटगन की लेटेस्ट प्राइस, जो कि पाकिस्तान में मुख्तलिफ सिटीज़ में इसकी प्राइस डिफरेंट है। दोस्तों, जो करल हार्म्स शॉटगन्स है वो बहुत ही ज़्यादा पाकिस्तान में यूज़ होते हैं, क्योंकि इनकी जो प्राइस है वो बहुत ही सस्ता है पाकिस्तान में। दोस्तों, जो करल कंपनी की जो शॉटगन्स है उनकी पैटर्न बहुत ही ज़बरदस्त है। हंटिंग के लिए लोग इसे बहुत ही ज़्यादा पसंद करते हैं। दोस्तों, पहले हम इसका शॉर्ट सा रिव्यू करते हैं, इसके बारे में आपको बताएंगे। दोस्तों, ये सेमी ऑटो शॉटगन है। 5+1 शॉट आता है इसमें। 6 कारतूस आप इसमें इजीली चला सकते हैं। और दोस्तों, इसकी जो टोटल लेंथ की बात करें तो वो 48 इंच है और इसकी जो वेट है वो 3.5 kg है। और दोस्तों, इसमें डिफरेंट लेंथ के बैरल्स आते हैं, 26 इंच, 28 इंच, 30 इंच। दोस्तों, इसके साथ आपको मुख्तलिफ चोक्स भी दिया जाता है, जो कि आप हंटिंग के टाइम अपने मर्जी से इनकी चोक्स चेंज कर सकते हैं। और दोस्तों, ये 12 गेज शॉटगन है, 3 इंच चैम्बर के साथ आता है। और दोस्तों, इसकी जो साइट है वो सादा साइट दिया गया है। और दोस्तों, ये कैमोफ्लेज में, फाइबर में और वुड में आता है और इनकी प्राइस चेंज होती है। चलिए दोस्तों, हम आते हैं इसकी प्राइस के ऊपर। दोस्तों, इस शॉटगन की जो प्राइस है वो फिक्स नहीं है, हर जगह इसकी प्राइस चेंज है। जो बलुचिस्तान में इसकी प्राइस है वो 60,000 रुपये है। और दोस्तों, KPK सिंध पंजाब में इस शॉटगन की प्राइस 70,000 से 80,000 में सेल हो रहा है। अगर आप इसको वुड में परचेस करोगे वो 3 से 5,000 रुपये और महंगा होगा। जब आप दोस्तों इसको कैमोफ्लेज में परचेस करोगे तो फिर 10,000 से 15,000 रुपये इसकी प्राइस में और इजाफा हो जाएगा, क्योंकि जो डीलर्स है सादा रेट में इसे 60,000 का दे रहे हैं बलुचिस्तान में, और जो कैमोफ्लेज में है वो 70,000 का दे रहे हैं। और जो पंजाब साइड है वहाँ पे करल A12 कैमोफ्लेज में 80,000 से 90,000 का सेल हो रहा है। शुक्रिया, अल्लाह हाफिज़।